Students, today we will discuss our 14th chapter named Bholi, written by K.A. Abbas. I will show you the picture of Abbas. This is the picture of Abbas. And the name of the chapter is Bholi by K.A. Abbas. About the author, there is no major things that you can learn, only the name Khwaja Ahmad Abbas, 17 June 1914 to June 1987, popularly known as K.A. Abbas. Indian film director, novelist, screenwriter, and journalist. बस यहाँ से आपको ज़्यादा जो है वो याद रखने की ज़रूरत नहीं है, इससे ज़्यादा की आपको नीड नहीं है लर्न करने की, बस इतना ही आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ख्वाजा अब्बास इज पॉपुलरली नोन एज के अब्बास, इंडियन फिल्म डायरेक्टर, नॉवलिस्ट, स्क्रीन राइटर. नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं बिफोर यू रीड, मीन्स आपको ये बाकी पूरा का पूरा कहीं से भी लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इसको रीड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो. नेक्स्ट देखिए, बिफोर यू रीड, बिफोर यू रीड में देख लेते हैं हम लोग. द लेसन इज प्रेस्क्राइब्ड of NCERT class 10th. The NCERT has well thought of syllabus. This lesson teaches us, ये लाइन आप लोग यहाँ से जरूर ध्यान रखिएगा, this lesson teaches us moral values and inspire us to take education in the right spirit. There are many person in the society who suffer from multiple handicaps. In our society, being born a girl is a handicap, having some physical deformity and weakness make the position worse. The social attitude towards the differently able person is full of discrimination, bias and hatred. Such persons are disliked, considered a burden on society. K.A. Abbas shows this evil practices. This evil practices. From her childhood, Bholi was neglected at home. Bholi is the major character. Why did her teacher take special interest in her? Did Bholi measure up to her teacher's expectation? फर्स्ट हमने यहाँ पे देखा कि जो के ए अब्बास है वो यहाँ पे हमें क्या लेसन जो है वो बताना चाहते हैं, यहाँ तक पूरा हमने देखा इसमें. नेक्स्ट उसके बाद हम लोग देखते हैं मेन जो कैरेक्टर्स हैं उनके बारे में. तो पहला जो मेजर कैरेक्टर है वो है सुलेखा, नंबरदार और बिसम्बर. ये लेसन आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो क्या इसके थ्रू मॉरल वैल्यूज़ क्या लेसन जो है वो हमें के ए अब्बास जो है वो बताना चाहते हैं. नेक्स्ट देखिएगा, सुलेखा और भोली ए सिंपलटन, निग्लेक्टेड एंड इग्नोर्ड गर्ल, हैविंग पॉक मार्क्स ड्यू टू स्मॉल पॉक्स, यूज्ड टू स्टैमर वंस अनकरेज्ड एंड एजुकेटेड, सी टर्न टू बाय ए वाइज स्ट्रॉन्ग एंड रैपटेड named Sulekha. Second character, Nambardar Ramlal, Bholi's father,
ए प्रॉस्पेरस फार्मर, अफेक्शनेट फादर. थर्ड कैरेक्टर इज दिसंबर, ए 50 ईयर लेम ओल्ड रिच शॉपकीपर, ए विडोवर विद ग्रोन अप चिल्ड्रन, मीन ग्रीडी एंड कॉम्पिटिबल पर्सन. Before starting the story, I will show you here the picture of Bholi's family. Look, she is Bholi. She is Bholi. He is Bholi's father. She is Bholi's mother. I write down here mom. And she is Bholi's sister. This is the family of Bholi. Now I will show you some difficult words from the chapter Bholi. These are the difficult words. You can write down these difficult words in the fair notebook. These are the difficult words from page number 54. Page number 54, 55, 56 and 57 also. You pause the video and write down these difficult words in your fair notebook. There are some more difficult words. Here, you can write down also in the fair notebook. You can see now, I will tell you the detailed summary. Detailed summary of this chapter. Detailed summary of the chapter. Ramlal was the namardar of the village, had 4 daughters and 3 sons. All the children were healthy, but his youngest daughter Sulekha. I already told you in the characters, the Sulekha is other name for Bholi. Next, when she was 10 months old, she fell down from cot and part of her brain was damaged. कि रामलाल जो था वो गांव का नंबरदार था, उसकी 4 बेटियां और 3 बेटे थे. उसके सभी बच्चे बहुत ही स्वस्थ थे, हेल्दी थे, लेकिन उसकी सबसे छोटी बेटी सुलेखा जो थी वो एक बैकवर्ड चाइल्ड थी. अब वह 10 महीने की थी, मीन्स जिस समय की यहाँ पे बात बताई जा रही है, शुरुआत की उस समय पे. और हुआ क्या कि वो एक दिन जो है वो चारपाई से गिर गई थी. जब वो चारपाई से गिरती है तो उसके एक दिमाग का एक जो हिस्सा है वो डैमेज हो जाता है. व्हेन शी वॉज 2 ईयर्स ओल्ड शी हैड एन अटैक ऑफ स्मॉल पॉक्स. और जब वह कितने दिन की थी, 2 साल की थी, तो उस समय पे क्या हुआ कि स्मॉल पॉक्स जो बीमारी है, चेचक की जो बीमारी है, उसका इफ़ेक्ट जो था वो उसके ऊपर देखने के लिए मिला. हर फेस वॉज परमानेंटली डिसफिगर्ड बाय डीप ब्लैक पॉक मार्क्स. उसका चेहरा जो था वो स्मॉल पॉक्स के कारण, उसके चेहरे पे जो है
एक स्मॉल पॉक्स जो बीमारी है वो चली जाती है, लेकिन उसके चेहरे को हमेशा हमेशा के लिए जो है वो बदसूरत बना देती है। क्यों? क्योंकि उसके चेहरे पे परमानेंटली जो है वो ब्लैक पॉक मार्क्स जो है वो रह जाते हैं, यानी कि गहरे काले धब्बे जो हैं, दाग जो थे वो स्मॉल पॉक्स के, वो उसके चेहरे पर रह जाते हैं। शी स्टार्ट स्पीकिंग एट द एज ऑफ 5 ईयर्स, बट शी स्टैमर्ड। उसने 5 साल की उम्र में जो है वो बोलना शुरू तो किया, लेकिन क्या कि वो क्या कर रही थी, स्टैमर्ड, यानी कि स्टैमर कर रही थी। स्टैमरिंग का मतलब क्या होता है? हकला के बोलना। सो एवरीवन कॉल्ड हर भोली। इस वजह से उसको सभी ने क्या कहना शुरू कर दिया, भोली कहना शुरू कर दिया। अदरवाइज जो रियल नेम था वो क्या था, सुलेखा था। नेक्स्ट, शी वॉज कंसिडर्ड एज अ विटलेस फूल इवन बाय हर पेरेंट्स। यहाँ तक कि उसके मम्मी पापा भी और उसे क्या समझते थे, मंदबुद्धि समझने लग गए थे। हर सिस्टर्स एंड हर ब्रदर्स, उसके भाई उसके बहन भी उसे मंदबुद्धि समझते थे। नन केयर्ड फॉर हर। अब किसी को उसके बारे में कोई चिंता नहीं थी। रामलाल्स एल्डेस्ट डॉटर राधा हैड ऑलरेडी बीन मैरिड। एल्डेस्ट डॉटर कौन? राधा। उसकी पहले से ही शादी हो चुकी थी। नेक्स्ट, द सेकेंड डॉटर मंगला मैरिज हैड ऑल्सो बीन सेटल्ड। दूसरी बेटी मंगला की शादी भी तय हो गई थी। फर्स्ट वन इज राधा, सेकेंड वन इज मंगला। नेक्स्ट, रामलाल वॉज वरिड ओनली अबाउट भोली। सिर्फ रामलाल को अब एक ही लड़की की चिंता थी, और वो कौन? भोली। नेक्स्ट, ए प्राइमरी स्कूल फॉर गर्ल्स वॉज ओपन इन द विलेज। गांव में लड़कियों के लिए एक जो एलिमेंट्री स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है, वो खुला। द तहसीलदार साहेब केम टू परफॉर्म इट्स ओपनिंग सेरेमनी। और जो तहसीलदार साहब थे वो उस स्कूल के उद्घाटन समारोह पर आए थे। नेक्स्ट, ही आस्क्ड रामलाल टू सेट एन एग्जाम्पल बिफोर द विलेज बाय सेंडिंग हिज डॉटर्स टू स्कूल। क्योंकि ये जो स्टोरी है ये बात उस टाइम की है जब ज़्यादा लोग जो थे वो अपने बच्चों को स्कूल में, स्पेशली गर्ल्स को जो है वो स्कूल में नहीं भेजा जाता था। तो इसके ऊपर जो तहसीलदार हैं वो क्या करते हैं कि रामलाल से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपनी बेटी को स्कूल भेजकर गांव गांव के सामने जो है वो क्या करें, एक उदाहरण सेट करें, मीन्स एक एग्जाम्पल सेट कर दे सभी के सामने कि लड़कियों को स्कूल भेजना चाहिए। अब ऐसा उसने क्यों रिक्वेस्ट करी यहाँ पे? क्यों? क्योंकि रामलाल जो था वो क्या था, एक नंबरदार था, और नंबरदार होने की वजह से काफ़ी फेमस था। और यदि एक नंबरदार होके वो अपनी बेटी को यदि स्कूल भेज रहा है तो ये उसके लिए क्या था, दूसरों के लिए एग्जाम्पल सेट करने वाली थिंग थी। नेक्स्ट, बोथ रामलाल एंड हिज वाइफ वर नॉट इन फेवर ऑफ गर्ल एजुकेशन, बट रामलाल हैड नॉट करेज टू डिसोबे द तहसीलदार। हालांकि रामलाल और उसकी पत्नी दोनों ही लड़कियों को पढ़ाने के पक्ष में बिल्कुल नहीं थे, लेकिन रामलाल में तहसीलदार की बात को न मानने की हिम्मत नहीं थी। नेक्स्ट, सो दे डिसाइडेड टू सेंड भोली टू स्कूल। इसलिए उन्होंने निर्णय कर लिया क्या कि उसे भोली को, उनको जो है भोली को स्कूल भेजना चाहिए। द नेक्स्ट डे रामलाल आस्क्ड भोली टू गो टू स्कूल विद हिम। भोली डिड नॉट नो एनीथिंग अबाउट स्कूल। जब वे स्कूल पहुंचे, अगले दिन जब रामलाल ने भोली को अपने साथ स्कूल ले जाने के लिए कहा तो भोली स्कूल के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी। शी वॉज फ्राइटेंड, सी रिफ्यूज टू गो एनीवेयर। उसे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, वह डरी हुई थी और उसने कहीं भी जाने से मना कर दिया।
नाउ आई विल शो यू द पिक्चर जब रामलाल जो है वो अपनी बेटी भोली को छोड़ने के लिए जाता है, उस टाइम की ये पिक्चर है। स्कूल में भोली जो है, जो प्राइमरी स्कूल उनके गांव में खुला था, उसके लिए भोली जा रही है और काफ़ी ज़्यादा डरी हुई है भोली इस टाइम पे, लेकिन रामलाल के कहने पर वो स्कूल जाने के लिए तैयार होती है। ये मैंने आपको पिक्चर दिखा दी है जब रामलाल जो है वो भोली को छोड़ने के लिए स्कूल में जाता है उस टाइम पे। नेक्स्ट देखिएगा, रामलाल आस्क्ड हिज वाइफ टू गिव सम डिसेंट क्लॉथ्स टू भोली। रामलाल ने अपनी पत्नी को भोली को कुछ सुंदर कपड़े देने के लिए कहा। क्यों? क्योंकि आज से पहले क्या होता था कि कभी भी, आगे इसमें वैसे डिस्कस किया गया, कभी भी भोली को नए कपड़े जो है वो पहनने को नहीं मिले थे। न्यू क्लोथ्स हैड नेवर बीन मेड फॉर भोली, बट दैट डे शी वॉज लकी टू रिसीव ए क्लीन ड्रेस। कभी भी भोली के लिए नए कपड़े नहीं बनवाए गए थे सर, लेकिन उस दिन, यानी कि जिस दिन उसे स्कूल भेजा जा रहा था, एक साफ सुथरी ड्रेस जो थी वो उसे पहनने के लिए दी गई थी। शी वॉज इवन बाथड एंड ऑयल वॉज रब्ड इन टू हर ड्राई एंड मैटेड हेयर। यहाँ तक कि उसकी मदर ने उसको नुलाया और उसके सूखे बालों में तेल भी लगाया। मीन्स इससे पहले किसी को भी उसकी केयर नहीं थी, वो हमेशा वही कपड़े पहनती थी जो कि उसकी बड़ी वाली बहनों के द्वारा छोड़ दिए जाते थे। नेक्स्ट, शी थॉट दैट शी वॉज बींग टेकन टू ए प्लेस बेटर देन हर हाउस। और जब उसको इस तरह से नुलाया धुलाया तैयार किया जा रहा था, तो अब उसकी समझ में आ गया था, क्या समझ आ गया था, कि वो अपने घर से किसी बेहतर जगह पे उसे ले जाया जा रहा है। When they reached the school, Bholi saw many girls of her age sitting in the rooms. जब वे स्कूल पहुँचे तो भोली ने कमरों में अपनी ही उम्र की काफ़ी सारी लड़कियों को वहाँ पे बैठे हुए देखा। The headmistress asked Bholi to sit down in corner in one of the classrooms. जो वहाँ की हेडमिस्ट्रेस थी, उसने भोली को क्लास में एक क्लास, यानी कि स्कूल के एक क्लास में जो है वो कोने में बैठ जाने के लिए कहा। इट मीन्स क्या कि जो हेडमिस्ट्रेस है वो भी उसके साथ में सही से बिहेव नहीं करती है, उसको भी लगता है कि भोले जो है वो मंद बुद्धि है, कुछ समझ नहीं पाएगी, और उसको वहाँ पे कोने पे बैठने के लिए बोल देती है, जबकि जो टीचर्स हैं उनका इस तरह का बिहेवियर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, द लेडी टीचर इन द क्लास वॉज वेरी गुड। लेकिन क्लास में जो लेडी टीचर आती है वो बहुत ही अच्छी थी। द टीचर आस्क्ड हर अबाउट हर नेम बट शी कुड नॉट स्पीक हर फुल नेम। जो लेडी टीचर वहाँ पे आती है, उसने भोली से उसका नाम पूछा, लेकिन जो भोली है वो अपना पूरा नाम नहीं बोल सकी थी। किस वजह से? क्योंकि वो स्टैमरिंग का उसको प्रॉब्लम था। नेक्स्ट, शी बिगेन टू वीप। उसने रोना शुरू कर दिया। वेन द स्कूल वॉज ऑफ फॉर द डे, द टीचर आस्क्ड भोली टू कम ऑल्सो द नेक्स्ट डे। जब उस दिन के लिए स्कूल की छुट्टी हो गई, तो जो लेडी टीचर थी उसने भोली को अगले दिन फिर से स्कूल आने के लिए कहा। नेक्स्ट, एंड भोली नूडेड। और भोली ने हाँ में अपना सिर हिला दिया। भोली बिकेम फैमिलियर टू द टीचर। भोली को जो है काफ़ी लगाव हो गया था उस लेडी टीचर से, क्योंकि फर्स्ट टाइम उससे किसी ने इतने प्यार से बात की थी। नेक्स्ट, द टीचर ड्रॉव आउट ऑफ हर सेंस ऑफ फियर। जो लेडी टीचर थी उसके अंदर से डर की भावना को बाहर निकाल देती हैं। नाउ शी बिगेन टू स्पीक विदाउट स्टैमरिंग ए लिटिल। अब उसने जरा सा भी हकलाए बिना बोलना शुरू कर दिया था। नाउ भोली वॉज ग्रोन अप। अब भोली बड़ी हो गई थी। शी हैड पास्ड मैनी क्लासेस। उसने काफ़ी सारी क्लासेस हैं जो हैं काफ़ी सारी क्लासेस पास कर ली थी। हर फादर गोट ए मैरिज प्रपोजल फॉर हर फ्रॉम बिसम्बर हु वॉज अ रिच ग्रॉसर
फ्रॉम द नेबरिंग विलेज। उसके जो फादर हैं यानी कि रामलाल जो है वो बिसंबर, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, बिसंबर का जो प्रपोजल है वो यहाँ पे लेके आते हैं। जो कि एक ग्रॉसर है और साथ में जो है पड़ोस के गांव में रहने वाला है। नेक्स्ट, ही वॉज अबाउट 15 ईयर्स ओल्ड, ही वॉक्ड विद लिम्स। वो लगभग 50 साल जो है, 50 साल का है और क्या है कि एक ग्रॉसर होता है, ग्रॉसर मींस क्या होता है, जो शॉपकीपर होते हैं, पंसारी जो होते हैं उनको बोलते हैं। लिम्स मींस और लंगड़ा कर चलता है। ही हैड चिल्ड्रन आल्सो फ्रॉम हिज अर्लियर वाइफ, मींस ये जो भोली से उसकी शादी होगी वो उसकी दूसरी शादी होगी और उसकी पहली पत्नी से भी उसके बच्चे भी थे। रामलाल एक्सेप्टेड द प्रपोजल एंड आस्क्ड बिसंबर टू कम विद बारात। रामलाल ने जो है उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। कौन से प्रपोजल को? जो कि बिसंबर की तरफ से था और बिसंबर से बारात लेके आने को कहा। अब वो इस तरह का जो शादी है उसके लिए क्यों एग्री हो जाते हैं उसके फादर? क्योंकि उसे लगता है कि उसकी बेटी जिस तरह से मीन्स उसके ब्लैक पॉक मार्क्स उसके चेहरे पे हैं या जो मेंटली रिटार्टेड है वो, तो उससे कोई भी शादी नहीं करेगा, इसलिए वो इस तरह के प्रपोजल के लिए एग्री हो जाते हैं। बिसंबर केम विद ग्रेट पॉम्प एंड शो फॉर वेडिंग। बिसंबर जो है वो शादी के लिए खूब शान और शौकत के साथ आता है। एवरीबडी वॉज जॉयफुल, हर कोई बहुत ज़्यादा खुश होता है। ऑल द फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स ऑफ रामलाल एंड बिसंबर वर प्रेजेंट देयर। रामलाल और बिसंबर के सभी दोस्त रिश्तेदार वहाँ पर आए हुए थे। नेक्स्ट, भोली ड्रेस्ड इन रेड वॉज ब्रॉट देयर। लाल रंग के जो है ड्रेस पहनाकर भोली को वहाँ पर लाया जाता है। भोली ड्रेस्ड व्हेन बिसंबर वॉज अबाउट टू पुट द गार्लैंड अबाउट भोलीज नेक, ए लेडी पुल्ड बैक भोलीज वेल। जब बिसंबर भोली के गले में हार डालने वाला था तो एक लेडी ने पीछे से भोली के घूंघट को पीछे मुंह पे से पीछे सरका दिया। बिसंबर सा भोलीज फेस कवर्ड विद पोक मार्क्स। बिसंबर ने देखा कि भोली का जो चेहरा है वो चेचक के दागों से भरा हुआ है। नेक्स्ट, ही रिफ्यूज टू मैरी हर, उसने भोली से शादी करने से मना कर दिया। आफ्टर मैनी रिक्वेस्टेड ही एग्रीड पुट ए कंडीशन दैट ही वुड मैरी भोली ओनली व्हेन रामलाल वुड गिव हिम 5,000 रुपीज। बहुत ज़्यादा जब रामलाल ने उससे रिक्वेस्ट करी तो उसने शर्त रखी कि वह भोली के साथ तभी शादी करेगा जब वो उसे 5,000 रुपये नगद देगा। रामलाल पुट द बंडल ऑफ 5,000 रुपीज ऑन बिसंबर्स फिट। बिसंबर वॉज फीलिंग विक्टोरियस। रामलाल ने जो है वो 5,000 रुपये बिसंबर के सामने रखे और बिसंबर जो है उसको ऐसा लग रहा था कि मानो कि वो जीत गया है। इट मीन्स कि बिसंबर जो है वो पहले से जानता था लेकिन उसने इसी समय के लिए जो है वो जानबूझ के ट्रिक अपनाई थी ताकि वो डोरे जो है वो ले सके। नेक्स्ट, ही रेज द गार्लैंड टू प्लेस इट अराउंड द ब्राइड्स नेक बट भोली स्ट्रक द गार्लैंड अवे। उसने दुल्हन यहाँ पे कौन है यहाँ पे ब्राइड? भोली। भोली के गले में डालने के लिए माला उठाई लेकिन भोली ने माला को जो है दूर कर दिया। नेक्स्ट, भोली सैड दैट ही वुड नॉट मैरी सच ए मीन ग्रीडी एंड कोवार्ड पर्सन। भोली ने कहा कि वह एक इस तरह के लालची और कायर इंसान के साथ में शादी नहीं करेगी, मतलब ही लालची और कायर इंसान के साथ शादी नहीं करेगी। द बारात वॉज रिटर्न एम्प्टी हैंडेड विदाउट भोली, विदाउट ब्राइड, और जो बारात है वो बिना दुल्हन के ही वापस खाली हाथ लौट जाती है।
रामलाल वॉज फुल ऑफ ग्रीफ एंड शेम। रामलाल जो था वो पूरी तरह से दुखी और शर्म से झुका हुआ था। भोली कंसोल्ड हर फादर दैट शी वुड सर्व देम इन देयर ओल्ड एज एंड शी सेड दैट शी वुड टीच इन द सेम स्कूल वेयर शी गॉट द एजुकेशन। भोली ने अपने मम्मी पापा को जो है वो सांत्वना दी कि वो बुढ़ापे में उनकी सेवा करेगी और उसने कहा कि वह उसी स्कूल में पढ़ाया करेगी जिसमें उसने शिक्षा प्राप्त की थी, जहाँ से उसकी लाइफ चेंज हुई थी। ये थी हमारी आज की समरी। इसमें आप जो कैरेक्टर्स हैं वो लिखिएगा, इसमें आप जो है कैरेक्टर्स लिखेंगे, वर्ड मीनिंग लिखेंगे और नेक्स्ट हम लोग जो है वो कल इसके क्वेश्चन आंसर जो है वो इससे आगे कंप्लीट करेंगे। हैव अ नाइस डे।